Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. सो गाइस, मैं हूं कमल और आपका स्वागत है क्रेजी एक्सपेरिमेंट्स में। आज हमारे पास है मिनी हीटर और हमने पहले तैयार कर रखा है। हमने इसमें नॉर्मली 2 ब्लेड और वुडन स्टिक्स का इस्तेमाल करा है, देखिए, और वायर से इसे अच्छे से लगा दिया वायर दोनों ब्लेडों पे। हमने पौना mm के वायर्स लिए। ज़्यादा हैवी वायर में ये जल नहीं पाता और जो कम में बढ़िया वर्क नहीं करता। देखिए गाइस, तो हमें इसमें नॉर्मली ये करना है। अब हमने ये वायर ले रखा है, इसमें तार छील रखा है अच्छे से, तो इसको हम बोर्ड में लगा देंगे। तो गाइस, हमने स्विच ऑन कर रखा है। तो गाइस, हमारे पास इस गिलास में नॉर्मल वाटर है। अब इसके अंदर हम इसको डाल देंगे। ये देखिए, हमने इसके अंदर अच्छे से इसको नीचे डाल देते हैं। देखिए गाइस, जैसे आप देख सकते हैं इसके अंदर बुलबुले उठने लग गया है। देखिए, देखिए गाइस, कैसे बुलबुले उठ रहे हैं और पानी भी बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका है इतनी देर में। देखिए गाइस, हमने और कुछ नहीं करा है। ये अपनी वायर है और हमने इस वायर को बोर्ड से कनेक्ट कर रखा है। बस देखिए, वायर और ब्लेड का इस्तेमाल करा है। स्टिक तो हमने पार्टी ब्लेड दूर करने के लिए लगा रखी है। स्टिक का उसे यही काम है और इसमें से धुआं भी निकलने लग गया। आपको वीडियो में दिख रहा हो तो देखिए। तो गाइस, पानी कितना गर्म हो चुका है, इसके अंदर से धुआं भी निकलने लग रहा है। देखिए, तो इसके यहाँ पे फॉग भी जम चुकी है, तो स्मोक नहीं थी, वो जम चुकी है। देखिए गाइस, देखिए ब्लेड के ऊपर कितने सारे बुलबुले हो चुके हैं। कैसे हीट प्रोड्यूस कर रहा है। गिलास भी इतना ज़्यादा गर्म हो चुका है। बाहर निकल जा रहा है और इसको अंदर कर दो अच्छे से। अच्छे से और कर रहा है ये। और इसको पानी को उबलने देते हैं अच्छे से। सो गाइस, देखिए इसको बस देखिए गाइस,
देखिए कैसे उबलने लग गया ये। ये बहुत बढ़िया तरीका है पानी गर्म करने का सेकंड के हिसाब से। देखिए गाइस इलेक्ट्रिसिटी से हमने कितनी जल्दी पानी गर्म कर लिया है। बस मैं आपसे ये कहना चाहूँगा इसे घर पे यूज़ ना करें, ये बस मनोरंजन के लिए है और एक्सपेरिमेंट के लिए है बस। इसे आप प्लीज़ घर पे ट्राई ना करें। देखिए सो गाइस अगर आपको ये मिनी हीटर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।